एक बार एक भुक्कड़ किसान चाउमीन खा रहा होता है, लेकिन चाउमीन से उसका पेट नहीं भरता। फिर किसान अपनी बकरी की बिरयानी बनाकर मजे से खाता है, लेकिन फिर भी उसका पेट नहीं भरता। फिर गुस्से में तोता से और चाउमीन लाने के लिए बोलता है। फिर तोता किसान के लिए एक ट्रक चाउमीन लाता है। फिर किसान मजे से चाउमीन खाता है, लेकिन फिर भी इसका पेट नहीं भरता। फिर किसान के लिए तोता अमरूद लाता है। किसान अमरूद खाता है और ठीक हो जाता है। फिर तोता रोने लगता है क्योंकि लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।